इसका नंबर है 8319509187। ठीक है, इसमें आप कॉन्टेक्ट करके जेजेएस से जुड़ सकते हैं और समाज सेवा में हमारे साथ आ सकते हैं। ठीक है, और अगर आप जेजेएस से नहीं जुड़ते तो जेजेएस को जो बेनिफिट्स होता है वो हम आप तक जरूर पहुंचाएंगे। ठीक है, जो हमने बताया कि एजुकेशन पे हम काम करते हैं तो किसी बच्चे की पढ़ाई रुकनी नहीं चाहिए, चाहे कॉलेज हो, चाहे वो रायपुर पढ़ना चाहता हो, चाहे वो किसी भी तरह का ट्रेनिंग लेना चाहता हो, चाहे कहीं पे भी वो जाना चाहता हो, तो ये एनजीओ आपके लिए हमेशा ही रेडी रहेगा। बहुत मजा आया। तो बाल दिवस की आप सबको ढेर सारी